टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त पहले बैच में से मैं दूसरे बच्चे को बुलाने लगा हूँ। ये है आर्यान वल्द मोहम्मद शाहिद। जी आर्यान आ जाए बेटा, अगर आप रेडी हैं तो। शाबाश, मुझे दे दें। बेटा टाइपिंग का कौन सा टेस्ट है आपका? DH। रेडी हैं आप? जी सर। अच्छा, टेस्ट से पहले आपसे सवाल पूछ लूँ कुछ? जी सर। अच्छा अच्छा बेटा, आप ये मुझे बताएंगे कि ये जो नीले रंग की पट्टी है नीचे आपको नजर आ रही है, इसे क्या कहा जाता है? ये कहते हैं टास्क बार। टास्क बार। टास्क बार पक्का है? पक्का है सर। अच्छा, यहाँ पर टास्क बार के अंदर ये छोटे छोटे आइकन हैं, इस हिस्से को क्या कहा जाता है? इसे सिस्टम ट्री कहा जाता है। सिस्टम ट्री। सिस्टम ट्री। वेरी गुड, शाबाश। इसका मतलब आ रही है ना, आप तैयारी कर रहे हो। ठीक है, फिर आप टाइपिंग पर आ जाएं अपनी सीट पर, और जो है वो मुझे टाइपिंग करके दिखाएं कि इस हफ्ते की आपकी परफॉर्मेंस क्या है। शाबाश, मुझे उम्मीद है कि आप लाइक स्टूडेंट हो। आर्यन, लॉन्ग पैराग्राफ पे टाइपिंग कर रहे हो बेटा? जी सर। शाबाश, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा बच्चे, तमाम नोट फरमा लें कि लॉन्ग के ऊपर आप टाइपिंग करेंगे फिलहाल, ना एक्स्ट्रा लॉन्ग ना लॉन्ग। जी आर्यन, हो गया है कंप्लीट बेटा? जी सर, हो गया। अच्छा, ये जरा मुझे बता दें